आज हम पढ़ने जा रहे हैं वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल के बारे में। ये बहुत सिंपल साइकिल के बारे में हम जो स्टडी करने जा रहे हैं अभी, ये किस तरह काम करती है और इसके फंक्शन क्या क्या हैं, इसके पार्ट्स कौन कौन से हैं, ये हम देखने जा रहे हैं आज। तो इसमें सबसे पहला पार्ट हमारे पास होता है कंप्रेसर, दूसरा है हमारे पास कंडेंसर, तीसरा हमारे पास है एक्सपेंशन डिवाइस और चौथा हमारे पास है एवापोरेटर। और जो इसमें फ्लूइड जो मूव कर रहा होता है, जिसको हम वर्किंग फ्लूइड भी कहते हैं, जिसको हम रेफ्रिजरेंट भी कहते हैं, वो जो मूव कर रहा होता है उसके भी बहुत सारे टाइप्स हैं। R22 है, R314 है और अलग अलग है। तो हम बात करते हैं सबसे पहले कंप्रेसर की। कंप्रेसर काम क्या करता है? कंप्रेसर का काम ये होता है कि जो भी वर्किंग फ्लूइड है, जो भी मूव कर रहा है, कंप्रेसर का काम ये है कि उसका प्रेशर बढ़ा देना। उसके बाद जो रेफ्रिजरेंट है जिसका प्रेशर बढ़ चुका है और पीछे से वो गर्म भी होता है, अभी इसकी बात करेंगे, तो वो गर्म भी होता है। मान लीजिए वो गर्म है, जब वो गर्म है और प्रेशर बढ़ने से और भी टेम्परेचर उसका इंक्रीज़ हो जाता है, तो वो जब कंडेंसर में आता है तो अपनी हीट को रिजेक्ट करता है सराउंडिंग से, बाहर से वो हीट एक्सचेंज करता है कंडेंसर में। जब वो हीट एक्सचेंज कर लेता है तो उसका टेम्परेचर थोड़ा सा कम हो जाता है, मगर बहुत ज़्यादा कम नहीं होता, क्योंकि हमें और ज़्यादा कम चाहिए था, रिक्वायरमेंट के मुताबिक कम नहीं हो पाता है। तो हम फिर क्या करते हैं, इसको आगे एक्सपेंशन डिवाइस में डालते हैं। एक्सपेंशन डिवाइस का काम ये होता है कि उसका प्रेशर काफ़ी कम कर देना। प्रेशर कम करने से क्या होता है, उसका टेम्परेचर काफ़ी गिर जाता है। अब टेम्परेचर काफ़ी गिरने से वो गैस या वो रेफ्रिजरेंट जो वर्किंग फ्लूइड है वो काफ़ी ठंडी हो जाती है। फिर वो जाता है यहाँ से एवापोरेटर में। एवापोरेटर में वो हीट गेन करता है। वो हीट किससे गेन करता है? जो बाकी हमारे पास जो भी चीज़ हमें ठंडी करनी होती है उससे वो हीट गेन कर लेता है। हीट गेन करने के बाद से दोबारा वो थोड़ा सा गर्म हो जाता है और कंप्रेसर में जाता है। कंप्रेसर में दोबारा वो कंप्रेस होता है, काफ़ी प्रेशराइज हो जाता है, उसका टेम्परेचर और बढ़ जाता है और इसी तरह ये साइकिल चलती है। इसमें सिर्फ एक मूविंग पार्ट है और वो है हमारे पास कंप्रेसर। कंप्रेसर में मूविंग पार्ट है, मतलब कि इलेक्ट्रिक से चलता है, इलेक्ट्रिसिटी इसको रिक्वायर्ड है। बाकी किसी भी चीज़ को इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायर्ड नहीं है। और कंडेंसर और एवापोरेटर आपस में अपोजिट है। कंडेंसर का काम क्या है? हीट लॉस करना। एवापोरेटर का काम है हीट गेन करना। कंप्रेसर और एक्सपेंशन डिवाइस आपस में अपोजिट है। कंप्रेसर का काम ये है कि प्रेशराइज करना, एक्सपेंशन डिवाइस का काम ये है कि डीप्रेशराइज, मतलब कि कम करना प्रेशर को, काफ़ी प्रेशर कम करना। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा। थैंक यू।